इधर आलू का पेड़ लगाता हूँ और मैं यह प्याज का पेड़ लगाता हूँ और मैं तो इधर टमाटर का पेड़ लगाऊंगा। मैं मेरा पौधों पे पानी डालता हूँ, मैं भी मेरा पौधों पे पानी दूंगा और मैं भी मेरा पौधों पे पानी दे देता हूँ। अरे वाह, देखो देखो मेरा आलू का पेड़ में बहुत सारा आलू उगा है। और देखो दोस्तों, मेरा प्याज का पेड़ में भी तो बहुत सारा प्याज उगा है। लेकिन ये क्या हुआ, मेरा टमाटर का पेड़ में तो उगा ही नहीं। अरे ज्योति दीदी, जब सब लोग लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करेगा तभी तेरा टमाटर का पेड़ उगेगा।